सबको ऐसा अनुभव होता है ना, जब हम कोई भी छोटी सी छोटी गलती करने जा रहे होंगे, हमें पता हो या ना पता हो, तो हमारे अंदर से एक आवाज आती है, क्योंकि हृदय में भगवान बैठे हैं, ये गलत है, फंस जाओगे, दुख भोगोगे, ये बहुत गलत है। लेकिन मन बहुत प्रबल होता है, कहता है कुछ नहीं। और फिर जब फंस जाता है तो कहता है यार मेरे अंदर बात आई थी कि यार ना करो, पर मैं माना नहीं वैसा। वो सूक्ष्म आवाज एक होती, बहुत धीमी, गलत दिशा में जा रहे हो, पर मन आपको बढ़ाता ले। अगर वहीं रुक जाए तो फिर जीत गया।